आज हम आपको जापान की अब तक की सबसे डरावनी और सच्ची भूतिया घटना के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताएंगे जिसका नाम कायाको था। कायाको, जो कि जापान के सबसे खतरनाक अर्बन लेजेंड में से एक थी, जिसका नाम लेने पर आज भी जापान का बच्चा बच्चा कांप उठता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। कायाको जापान में लोगों के घर जाकर उनको अपना शिकार बनाती। कायाको जापान की गलियों में रेंगते रेंगते लोगों को अपना शिकार बनाती। ये ज्यादातर पुरुषों को अपना शिकार बनाती थी और ये अक्सर लोगों के घरों के बाथरूम में जाकर उनको बाथ टब में डुबोकर मार देती, जिस प्रकार कायाको के पति ने उसे बाथ टब में डुबोकर मारा था। कायाको रेंगती रेंगती स्कूल में जाकर स्कूल के बच्चों को अपना शिकार बनाया करती थी। पर वह ऐसा क्यों करती थी, ये कहानी शुरू होती है। कायाको जब छोटी थी तभी से उसके माता पिता उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया करते और इसी वजह से कायाको हर वक्त अपने आप को अकेला महसूस करती थी। उसके कोई दोस्त भी नहीं थे। ऐसे माहौल में बड़े होने की वजह से वो पहले से ही बहुत दुखी थी और अब वह उदास भी रहने लगी थी। जब वो बड़ी हुई तब उसकी शादी ताकियो साकी नाम के एक लड़के से हो गई। कायाको अपने पति ताकियो साकी से बहुत प्यार करती थी और ताकियो भी कायाको से बहुत प्यार करता था। इन दोनों में बहुत प्यार था। कायाको को लगता था कि पूरी दुनिया में सिर्फ उसका पति ही है जो उससे बहुत प्यार करता है। इन दोनों का एक बेटा था जिसका नाम तोशियो था। कायाको रोज अपने बेटे तोशियो को स्कूल लेने व छोड़ने जाती थी और एक दिन कायाको अपने बेटे तोशियो के सर से मिली। तोशियो के सर से कायाको तोशियो की पढ़ाई के बारे में बात करने लगी। तोशियो के सर ने भी कायाको के साथ अच्छा व्यवहार किया और तोशियो के सर का अच्छा व्यवहार कायाको को बहुत पसंद आया। कायाको अब रोज तोशियो के सर से मिलने लगी। पर कायाको की एक आदत थी, वह सब कुछ अपनी डायरी में लिखती जो कुछ भी उसके जीवन में घटित होता। परंतु एक दिन जब कायाको किसी काम से घर से बाहर गई हुई थी, तभी वह डायरी कायाको के पति ने पढ़ ली। उस डायरी में उन सब लोगों के बारे में लिखा हुआ था जिन सभी से कायाको मिली थी या मिला करती थी, और उस डायरी में तोशियो के सर के बारे में भी लिखा हुआ था। और तोशियो के सर के बारे में डायरी में पढ़ने के बाद ताकियो को कायाको पर गुस्सा आ गया। उसे लगा कि कायाको उसे धोखा दे रही है और जब कायाको घर वापस आई तो वह ऊपर अपने कमरे में गई। कायाको ने देखा कि उसकी डायरी उसके पति ताकियो के पास है और वह बहुत गुस्से में है। और ये सब देखकर कायाको डर गई और वह सब कुछ समझ गई और वह वहां से भागने लगी। तभी उसके पति ताकियो ने उसे पकड़ लिया और उसने कायाको को बहुत बुरी तरीके से मारा। ताकियो ने कायाको के कपड़े फाड़ दिए और गुस्से में पागल हो गया। कायाको चल नहीं पा रही थी, पर कैसे भी करके वह रेंगते रेंगते सीढ़ियों से नीचे आई। और जैसे ही कायाको नीचे आई, उसके पति ने उसके बाल पकड़े और कायाको का गला दबाने लगा। और ताकियो ने कायाको का गला बुरी तरीके से मोड़ दिया। पर तभी भी कायाको मरी नहीं। कायाको कुछ बोलने की कोशिश कर रही थी, पर वह कुछ बोल नहीं पा रही थी। और ताकियो कायाको को अपने बेटे के सामने कायाको को बड़ी बेरहमी से कायाको के बाल पकड़कर उसे बाथरूम में ले गया। वहां उसने कायाको को बाथ टब में डाला और उसने कायाको को बड़ी बेरहमी के साथ डुबाकर मार दिया। कायाको को मारने के बाद ताकियो ने सोचा कि तोशियो, जो कि उसका बेटा है, वह भी किसी और का होगा।
और ताकियो ने अपने बेटे तोशियो को भी मार दिया, क्योंकि कायाको की मृत्यु इतनी दुखद हुई थी कि और इसी वजह से कायाको वापस आ गई अपने पति से अपनी मौत का बदला लेने के लिए। और तभी से कायाको जापान की गलियों में लोगों को अपना शिकार बनाती है। कायाको लोगों को बाथटब में डुबोकर मार देती है और तभी से कायाको ने जापान में अनेकों लोगों को अपना शिकार बनाया। पर इन सब के बाद कायाको कहाँ गई ये किसी को भी नहीं पता है। आज की हमारी ये कहानी जापान की एक सच्ची घटना है और इस पे अनेकों मूवी भी बनी है, जिसके नाम और लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की जानकारी प्राप्त हो सके। धन्यवाद।